સુરતમાં સનાતન સંઘના ચેરમેન તેતાલીસ વાગે ઉપદેશ રાણા પોતાના ઘરમાં હાજર હતા ત્યારે તેમની વોટ્સએપ એપ્લિકેશન ખોલતા તેમને સનાતન સંઘના સભ્ય ધર્મેન્દ્રભાઈ તરફથી કેટલાક સ્ક્રીનશોટ મળ્યા હતા स्क्रीनशॉट में दर्शावायू कि हैदरी दल ऑफिशियल नामना व्हाट्सएप ग्रुप में तरण शख्सों धमकी भरियों मैसेज करी और उपदेश राणा ने धमकी आपी थी भाई इसकी रिपोर्ट रुकनी नहीं चाहिए हाँ इसका इलाज बहुत जरूरी है बहुत बड़ा दुश्मन है लड़के लगाओ इसके पीछे पर बचकर पिस्तौल रखना चलो ना सब मिलके इसका गेम करते हैं આ મેસેજમાં ઉપદેશ રાણાની હત્યા કરવાની વાત થઈ રહી હતી આ સમગ્ર ઘટનામાં ત્રણ મોબાઈલ નંબરોમાંથી મોકલાયેલા મેસેજના આધારે ત્રણ અજાણ્યા શખ્સો સામે ગુનો નોંધવામાં આવ્યો છે તો મેસેજ મોકલનારના મોબાઈલ નંબરો અને ઓળખ જાણવા માટે ટેકનિકલ તપાસ ચાલી રહી છે ફરિયાદ અનુસાર સ્ક્રીનશોટ મોકલ્યા બાદ જ્યારે ઉપદેશ રાણાએ વધુ માહિતી મેળવા પ્રયાસ કર્યો ત્યારે તેમને આ વોટ્સએપ ગ્રુપમાંથી નીકાળી દેવામાં આવ્યા હતા मैं उपदेश राणा सनातन संघ चेयरमैन गुजरात सूरत से देखिए सात अप्रैल को मुझे एक मेरे संगठन के साथी ने एक व्हाट्सअप चैट भेजी थी और उसमें कहा था कि भैया आप इन पर तत्काल कार्रवाई करवाएं एक ग्रुप है जिसमें काफी लोग जुड़े हुए हैं उसमें आपकी फोटो भेजी गई है और उसमें कुछ लोग आपकी हत्या की योजना बना रहे हैं जिसमें कहा गया है कि आपकी फोटो भेजने के बाद कि उपदेश राणा के पीछे लड़के लगाओ ये बहुत बड़ा दुश्मन है लेकिन लड़के लगाते वक्त थोड़ा सावधानी रखना क्योंकि ये पिस्टल रखता है उसमें इस बात के करने पर कुछ लोग सहमति जता रहे थे कुछ लोगों ने आगे भी ये भी लिखा कि हाँ सब मिलकर इसका गेम बजाते हैं तरह तरह की बातें हुई तो मैंने गोडादरा पुलिस स्टेशन में तहरीर दी उसके बाद मैं सी सर से भी मिला गहलोत सर से उसके बाद क्राइम ब्रांच भी मैं गया रजौरिया सब ए पी साहब से मुलाकात की उसके बाद इस मामले में कार्रवाई करते हुए जो हमारे गोड़रा के पीआई आई साहब हैं आचार्य जी उन्होंने अपनी टीम लगाई और इसमें एक युवक को जूनागढ़ गुजरात से अरेस्ट किया गया है सर्वप्रथम तो मैं पी आई साहब गोड़रा समस्त पुलिस प्रशासन को धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि यही लोग हैं यही डिपार्टमेंट है जिन्होंने क्राइम ब्रांच सूरत क्राइम ब्रांच ने करीब आठ दस महीने पहले पाकिस्तान से एक करोड़ की सुपारी जो मेरी आई थी उस मामले को भी खोला था और लगातार ये सक्रिय रहते हैं कि कहीं इस तरह का मामला कुछ भी होता है तो उस पर डिपार्टमेंट नजर रखता है बाकी लगातार जिस तरह की घटनाएं हो रही हैं अभी वलसाड़ में मैंने एक एफ दर्ज कराई है जिसमें करीब पंद्रह दिन पूर्व जिसमें मेरी गाड़ी और पुलिस की गाड़ी दोनों को उड़ाने का बोला गया था काफी एफ आई अलग राज्यों में है मेरी गाड़ी का पीछा भी हुआ है मेरे मित्रों की हत्या भी हुई है स्वाभाविक है किसी से छिपा नहीं है लेकिन बस मैं यही संदेश देना चाहता हूँ अपनी तरफ से कि हम देश के लिए समाज के लिए धर्म के लिए राष्ट्र के लिए लड़ रहे थे लड़ रहे हैं और लड़ते रहेंगे What was it?